हाय एवरीवन, आज भी नया गाड़ी आ गया 2022 मॉडल का डॉट चार्जर V6 3.6 लीटर है। उसका SRT का पूरा अपग्रेड हो गया है गाड़ी का। ये वन स्कूप बोनट भी देख सकता है। उसका आगे से बम्पर SRT का लगा है। देखो ये स्पेशल है गाड़ी का, ये वाइट बॉडी। देखो पूरा एक गाड़ी का व्हाइट बोर्ड भी लगाया। देखो एकदम अच्छा कलर है। ये F8 ग्रीन बोलता है ये गाड़ी का। ये व्हील का बार बताएगा, ये स्पेशल 20 का और SRT का वाइट बॉडी व्हील्स है। उसके बाद 23 मॉडल का टायर है और रेड कलर का कैलिपर भी है। गाड़ी का पीछे भी देख सकता है, ये SRT का टेल लगा है ब्लैक। उसके बाद 4 वाला डिफ्यूजर भी इधर है। तो SRT का एग्जॉस्ट टिप भी लगा है इसमें। गाड़ी का अंदर भी देख सकता है, ये एकदम क्लीन का गाड़ी है। तो स्टॉक आता है ब्लैक इंटीरियर है और 30,000 किलोमीटर चला है एक गाड़ी। गाड़ी का इंजन रूम का बाहर देख सकता है। हमारा पूरा मसल गाड़ी का इंजन एंड गियर बॉक्स लाजिम 6 महीने का वारंटी लेगा। हमारा लोकेशन दुबई का अंदर है। मेरा नंबर 05288666501 बानी।